अपने जीवन में लाखों रुपए बचा सकते हैं। बस करना क्या है, एक चम्मच को गैस पर हल्का सा गर्म कर लो। अब गैस बंद करके उस गर्म चम्मच में डालो थोड़ा सा शहद, एक चुटकी काली मिर्च और एक चुटकी नमक। सभी को अच्छे से मिक्स करो और इस गुनगुने मिश्रण को धीरे धीरे चाट लो। आपके पुराने से पुराने सर्दी, खांसी, छींक और गले का दर्द सब छूमंतर हो जाएगा। ध्यान रहे, इसे लेने के बाद पानी बिल्कुल मत पीना। ये नुस्खा इतना असरदार है कि आपको दवा की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ऐसे ही हेल्दी टिप्स के लिए हमें फॉलो करें और मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन करें।